जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों का पापड़े बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी का लगता है। लगता है यही गाड़ी चोरी का है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे इग्नोर मत करना। मैं जानती हूँ तेरे जीवन में अभी बहुत परेशानियाँ हैं, लेकिन मुझ पे भरोसा रख, मैं सब ठीक कर दूंगी। बस इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने 5 सच्चे मित्रों को शेयर कर ले। लो भाई, इसका पापड़े बन गया।